कौन कहता है कि हमारा भारत अभी सोने की चिड़िया नहीं है? कौन कहता है? ले मेरे पास ले आओ ना उसको। भाई देखो, बात ये है ना, हमारे देश को लूटा गया अंग्रेजों के द्वारा, तो जितना लूट लिया गया उसका तो हम लोग कुछ नहीं कर सकते। लेकिन अभी भी जो भारत का जमीन है वो रिच है रिसोर्सेज से। किताबें, न्यूज़पेपर, बाकी जगहों पर पढ़ के आपको लगता होगा कि साला लूट लिया, चूस लिया, ऐसा कुछ नहीं है। देखो, हमारे कश्मीर की मिट्टी ये देती है कश्मीरी सैफरॉन, इसे लाल सोना भी कहा जाता है, लाखों रुपए किलो। और ये पूरे वर्ल्ड में एक्सक्लूसिवली सिर्फ और सिर्फ कश्मीर के मिट्टी पे ही होता है। देश की सबसे भयंकर चीज न्यूक्लियर बॉम्ब को बनाने के लिए जो यूरेनियम चाहिए वो हमारे झारखंड के जमीन के नीचे ह्यूज मात्रा में भरा हुआ है। बस उसको एक्सट्रैक्ट करने का कोई इफिशिएंट तरीका अभी तक नहीं निकाला है। नेताओं को धर्म की राजनीति करने से फुर्सत मिलेगी तब न हो पाएगा। हमारे राजस्थान में सैंडस्टोन, मार्बल, ग्रेनाइट, जिंक, सारे कमर्शियल स्टोन्स राजस्थान में भरे पड़े हैं। मध्य प्रदेश डायमंड का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर, अब सबसे मस्त वाला कर